हाँ कैसे कैसे बाल्टी घेरा में होते बाल्टी होते घेरा में हाँ हाँ गीत गाना मेरी नड़ी का मेरी पो भी है रात्रि तू ना कहीं तो बांध पलट गई ये प्यारे भाइयों के लिए शहद उतार रहे हैं स्पेशल चीज़ ये होता है हमारी कंपनी का खालिश शहद अच्छा शहद ये इमरान भाई उतार रहे हैं प्यारे भाइयों के लिए शहद उतार रहे हैं इमरान एडो आरफ तेरी लगनी कोई मक्खियां ने विच ते लड़ सही यार रुक ना लेने तो मक्खियों के ने मार के चले मार लहा के दई सारा लहा के दई पूरा ना क्योंकि मार क्योंकि सब अपन हो गया है ना मेरी बाल्टी साथ लेने पाया ना ऊपर भी करेंगे हाँ लहा के दई